વિદ્યાર્થી મિત્રો આપ સૌનું હાર્દિક સ્વાગત છે આપણી યુટ્યુબ ચેનલ ગુરુ જ્ઞાન શાળાની અંદર વિદ્યાર્થી મિત્રો આજના આ વિડીયોની અંદર આપણે ધોરણ નવના વિશે હિન્દીની અંદર પ્રકરણ નંબર ચાર જે છે કર્ણકા જીવન દર્શન એનું સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આ વિડીયોની અંદર જોવાના છીએ તો વિડીયોને તમારે સ્કીપ કર્યા વગર છેલ્લે સુધી પૂરેપૂરો જોવાનો છે અને મિત્રો જો તમે અમારી ચેનલ ઉપર નવા આવ્યા હોય તો ચેનલ વિશે જણાવી દઉં કે આ ચેનલ ઉપર તમને ધોરણ નવને લગતા તમામે તમામ વિડીયો જોવા મળી જશે જે વિડીયો તમને આવનારી પરીક્ષાઓની અંદર પણ ખૂબ જ ફાયદાકારક રહેશે માટે જો તમે હજી સુધી અમારી ચેનલને સબસ્ક્રાઈબ ના કરી હોય તો અચૂકથી સબસ્ક્રાઈબ કરી લેજો એ તમારા બીજા મિત્રો સુધી પણ આ ચેનલને શેર કરજો જેથી કરીને તેમને પણ આવનારી પરીક્ષાઓની અંદર ફાયદો થઈ શકે તો હવે આપણે સ્વાધ્યનું સોલ્યુશન સ્ટાર્ટ કરીએ પહેલો છે નિમ્નલિખિત શબ્દો કાં વાક્યમાં પ્રયોગ કીજીએ એમાં પહેલો છે અતભ્ય તો સાંસારિક ભોગવિલાપ અતભ્ય સુખ દેતે તે હે બીજો છે चाकचिक्य तो देहाती मित्र मुंबई की चाकचिक्य पर मुक्त हो गया तो तीजो कन काब तो राजमहल के कन काभ शिखर हमारा ध्यान आकुष्ट कर रहे थे तो चौथो छप तीक्ष्ण तो शाप के प्रभाव से मुनि तुरंत तप तीक्ष्ण हो गए पांचवा छे क्लेश तो पुत्र के अनुचित व्यवहार से पिता को बड़ा क्लेश हुआ इतने के गुस्सा हुआ छठो छझावात तो बर्फीले झंझावतों में भी सैनिक देश की रक्षा करते करने में डटे हुए हैं સાતમો છે ફણીબંધ તો પતા નહીં સંકટ કે ઈસ ફણીબંધ અમે કોણ છોડાય ગયા અને મિત્રો ધોરણ નવના બીજા વિષયના પણ સ્વાધ્ય સોલ્યુશનો આપણી ચેનલ ઉપર કરેલા છે જે તમામ વિડીયોની લિંક આવરીના ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સમાં તમને વિષય વિષયવાઇઝ પ્લેલિસ્ટ સ્વરૂપે આપેલી છે અને ધોરણ નવના અમારા વોટ્સઅપ ગ્રુપની અંદર પણ તમે જોડાવાનું ભૂલતા નહીં જે વોટ્સઅપ ગ્રુપની લિંક પણ આવરીના ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સમાં તમને આપેલ છે જો એ બીજે એક દો વાક્યમાં ઉત્તર લીખીએ एक एक भी वाक्य में प्रश्नों जवाब रखवाना है पहलो वैभव से क्या प्राप्त होता है तो वैभव से हमें चिंताएँ और थोड़ी हँसी खुशी प्राप्त होती है बीजो धन संपत्ति किस लिए है तो धन संपत्ति परोपकार के लिए है तीजो सुख समृद्धि के अधीन मानव का क्या होता है तो सुख समृद्धि के अधीन मानव का तेज प्रभाव दिन प्रतिदिन क्षीण होता जाता है नेक्स्ट आगे बीसूँ चौथों फणिवत से कौन छुड़ाते हैं तो फणिवत से गरुड़ जैसे साहसी और वीर पुरुष ही छुड़ाते हैं तुझी तो जो ये निम्नलिखित पंक्तियों का पावार स्पष्ट कीजिए पहले से वैभव विलास की चाह नहीं अपनी कोई परवाह नहीं बस यही चाहता हूँ केवल दान की देव सरिता निर्मल करतल से जरती रहे सदा निर्धन को भरती रहे सदा तो कर्ण श्री कृष्ण से कहते हैं केशव आप मुझे राज्य देने का लालच दे रहे हैं परंतु मैं वैभव विलास का जीवन पसंद नहीं करता मुझे कोई चिंता नहीं है मुझे दान देने में रुचि है इसीलिए मैं चाहता हूँ कि मैं गरीबों को हमेशा दान देता रहूँ और उनके दुख दूर करूँ नेक्स्ट आगे बीजिए वीडियो में विजय से मैं गरुड़ कृष्ण मैं पक्षीराज सिर पर न चाहिए मुझे ताज दुर्योधन पर है विपद घोर सकता न किसी विष किसी छोड़ रणखेत चाटना है मुझको पास काटना है मुझको तो कृष्ण कर्ण श्री कृष्ण से कहते हैं कि इस समय मेरी स्थिति गरुड़ पक्षी के समान है मुझे राज मुकुट नहीं पहनना है इस समय दुर्योधन भारी संकट में है युद्धरूपी नागपाश ने उसे चक्कर रखा है मुझे दुर्योधन के इस नागपाश को काटना है दुर्योधन को युद्ध में विजय दिलाना है मुझे गरुड़ की तरह अपना दायित्व निभाना है चौथा जो ये टिप्पणी लिखिए महलो से कर्ण की अभिलाषा जोइे तो कर्ण दानी पुरुष है वह प्रतिदिन जरूरतमंद लोगों को दान करते हैं उसे राज्य पाने की इच्छा नहीं वैभव भोग विलास बिना उसके स्वभाव के विरुद्ध वह दयालु और उदार वृत्ति का है गरीबों के प्रति उसके मन में करुणा है उसकी यही अभिलाषा है कि वह अपनी दान वृत्ति से निर्धनों का दुख दूर करता रहे नेक्स्ट आगर वधीशु बीजो से कर्ण का मित्र धर्म तो कर्ण का जीवन अन्याय और अपमान से भरा हुआ था दुर्योधन ने सम्मान दिया और मित्र बनाया कर्ण उसका उपकार कभी न कभी भूल नहीं पाया युद्ध से पहले श्रीकृष्ण उसे अपने पक्ष में लेने गए उन्होंने उसे राज्य देने का प्रलोभन भी दिया परंतु कर्ण ने उसका अस्वीकार कर दिया उसने दुर्योधन का साथ छोड़ने का स्पष्ट इनकार कर दिया इस प्रकार कर्ण ने दुर्योधन के प्रति अपनी मित्र धर्म का पालन किया पाँच पांच विरोधार्थी शब्द लिखे निर्मल तो ऐसे मलिन निर्धन तथा तो से धन दन, धनवान प्रभुत्व तथा तो से कम नेक्स्ट आग बढ़ीसूँ कोमल तथा तो से कठोर अमृत तथा तो से विष छठो निम्नलिखित शब्दों के सामनाटी शब्द कोष्टक में ढूंढकर उन शब्दों का वाक्य प्रयोग कीजिए छे सुखोपभोग तो आपसे विलास तो वाक्य राजा सदा विलास में डूबा रहता था छे हथेली तो करतल तो बच्चों का करतल देखकर ज्योतिषी ने उसका भविष्य बता दिया नेक्स्ट आगे बतीसूँ तो से प्रचुर तथा से तो, तो वाक्य वह गांव में रहता था पर उसके पास प्रभु संपत्ति थी दरब तथा से दरार वाक्य गरुड़ पहाड़ों की दरार में निवास करता है पाँच से आंधी तथा से वाक्य सारी रात अंधड़ ने कहर मचा दिया छठो तो चट्टों पानी तो तसे वारी वाक्य सदा स्वच्छ वारी पीना चाहिए सातमो से गरल तो तसे विष तो देखते ही देखते सांप का विष बच्चे के शरीर में फैल गया नेक्स्ट आठमो छ चट्टान तो तसे शैल तो शेल उस पर जरना था सातमो से अंदाज अपना अपना है इतने के अपने अपनी रीते जवाब अपाना यहाँ पहले यदि कोई जरूरियातमंद इंसान आपसे मदद मांगे तो आप क्या करेंगे सबसे पहले मैं उसकी जरूरतें पूछूंगा यदि मुझे ज़रूरत सच्ची लगी तो मैं मदद करूँगा मदद करने में यदि कोई आवश्यकता हुई तो उनका सहयोग लेने में भी संकोच नहीं करूँगा जैसे आपको पता चला कि आपका दोस्त संकट में फंसा हुआ है तो आप क्या करेंगे तो मित्र की मदद करना मेरा कर्तव्य है इस कर्तव्य पालन करने में मित्र धर्म की निभा सकता हूँ इसीलिए संकट में पड़े हुए मित्र को संकट से छुड़ाने में मैं कोई कसर न रखूँगा तो जैसे आपके पास जरूर जरूरत से ज़्यादा धन संपत्ति है तो आप क्या करेंगे तो मैं उसका उपयोग परोपकार में करूँगा मैं वहाँ के अनाथ आश्रम में चीज़ें खरीद खरीद कर ला दूँगा गरीबों को अन्नदान दूंगा इस प्रकार अपने पास जरूरत से ज़्यादा धन संपत्ति होने पर मैं उसका उपयोग दूसरों के दुख दूर करने में करूँगा तो विद्यार्थी मित्रों आ तो अपने धोरण नौ विषय हिंदी अंदर प्रकरण नंबर चार जैसे કર્ણકાર જીવન દર્શન એનું સ્વાધ્યનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન વિડીયો સારો લાગ્યો હોય વિડીયોને લાઇક કરીને જજો ચેનલ ઉપર નવા હોય ચેનલને પણ અચૂકથી સબસ્ક્રાઈબ કરીને જજો મળીશું આવતા વિડીયો સાથે ત્યાં સુધી આવજો જય હિન્દ જય ભારત